यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर ट्रेडिंग वीडियो। आज जो हम ट्रेड करेंगे पॉकेट ऑप्शन में और पॉकेट ऑप्शन में प्रॉफिट निकालने की पूरी कोशिश करेंगे। सही है। सबसे पहले यहाँ पर जो है मैं क्या करूँगा, आते के साथ ही दो रेक्टेंगल मैंने ड्रॉ कर दिए। सही है। एक रेक्टेंगल जो है रेजिस्टेंस का जोन ड्रॉ करने के लिए, एक हमें ये रेजिस्टेंस का जोन मिल गया और एक हमें जो है ये सपोर्ट का जोन मिल गया। सही है। यहाँ से जो है मार्केट एक हाई क्रिएट करेगी और यहाँ से जो है हाई क्रिएट करेगी। नीचे थोड़ा इस कैंडल को क्लोज होने देते हैं। हाँ, यहाँ से मैंने एक ट्रेड प्लेस कर दिया। डायरेक्शन की जोन था, जोन से जो है मार्केट ने हाई क्रिएट करना है। सही है। प्रॉपर जोन पे ही मैं ट्रेड ले लेता हूँ, जहाँ से मुझे पता है ना रिजेक्शन मिल जाएगी, वहीं पे मैं ट्रेड ले लेता हूँ। और यहाँ पर मैंने वहीं पर ही ट्रेड ले ली जहाँ से रिजेक्शन मिलनी थी। और यहाँ से जो है ये इस तरह एक तरीके से ना वो भी हो गया सेफ्टी मार्जिन। सेफ्टी मार्जिन से हमने ट्रेड प्लेस कर दिया। अगर ये वाली जो कैंडल है ना, ये रेड में क्लोज भी हो जाए ना, फिर भी हमारी विन हो जाएगी, क्योंकि मुझे इतना पता है कि ये जो नेक्स्ट कैंडल है ये नीचे तक की नहीं आएगी जहाँ मैंने ट्रेड प्लेस की है। तो हमेशा मेरी यही सजेशन है, जब भी तुम ट्रेड प्लेस कर रहे हो तो कोशिश क्या करो, सेफ्टी मार्जिन के साथ ट्रेड प्लेस किया करो। और यहाँ पर जो है हमारी ये वाली जो ट्रेड है ये क्या होने वाली है, सक्सेसफुली विन होने वाली है। सही है। इसके बाद जो हम दूसरे चार्ट में जाएंगे और यहाँ पर अगर मैं सो देखूँ एक और ट्रेड हमें मिल सकती है तो वेल एंड गुड है। यहाँ पर हम एक और ट्रेड ले लेंगे। यहाँ पर जो है मुझे क्या ड्रॉ करना पड़ेगा, हाँ ट्रेंड लाइन, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो एक ट्रेंड मुझे ऐसा लग रहा है फॉलो हो रहा है। यहाँ पर जो है मुझे ऐसा लगता है ये ट्रेंड लाइन की वजह से भी यहाँ पर मार्केट में एक हाई क्रिएट हुआ है। सही है। हमारी एक जो ट्रेड है प्रॉफिट में क्लोज हो गई है। और यहाँ पर जो है ना मैं एक और ट्रेड ले सकता हूँ ऐसे अप डायरेक्शन की, क्योंकि ट्रेंड लाइन है ना। यहाँ पर मैं एक और ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ अप डायरेक्शन की। ट्रेंड लाइन की वजह से मैंने प्लेस की है, क्योंकि मार्केट एक ट्रेंड को फॉलो कर रही है। और जब भी मार्केट ने एक ट्रेंड को फॉलो किया ना, यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ पर जब भी मार्केट ने एक ट्रेंड को फॉलो किया है ना, तो यहाँ देखो मार्केट ने सीधा क्या किया, थोड़ा हाई क्रिएट किया। यहाँ पर भी सेम क्या किया, हाई क्रिएट किया। बीच में एक रेड कैंडल बनाई है तो लॉस हो सकती है। यहाँ पर भी एक रेड कैंडल बन सकती है। यहाँ पर भी मार्केट ने क्या किया, ट्रेंड को थोड़ा सा ब्रेक किया, लेकिन जो है हाई क्रिएट किया। अब यहाँ पर जो मुझे रिस्क इस वजह से लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो है ना एक रेड कैंडल बनी है। अगर इसने ब्रेक कर दिया ना, अगर इस वाली रेड कैंडल ने ब्रेक कर दिया तो फिर तो कोई पॉसिबल चांसेस नहीं है कि हाई क्रिएट करे। लेकिन हम ट्रेड ले सकते हैं एक अप डायरेक्शन की, बिकॉज ऑफ दिस, ये जो नीचे सपोर्ट जोन है ना, इसकी वजह से हम एक ट्रेड ले सकते हैं अप डायरेक्शन की। सही है। तो यहाँ वेट करते हैं। जहाँ तक कि मुझे लगता है ट्रेंड लाइन को मार्केट ने रिस्पेक्ट देनी चाहिए और वो देना चाह भी रही है। जहाँ तक कि देखने में लग रहा है इसकी बॉडी हो सकता है एंड में क्लोज हो जाए ऊपर तक। यहाँ पर जो है एक और, हाँ यहाँ पर जो हमारी लॉस हो गई है और मैंने एक और ट्रेड प्लेस कर दिया, डबल ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ डायरेक्शन की। सही है। क्योंकि मुझे जो लग रहा है ना वो यही लग रहा है कि यहाँ पर मार्केट ने ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट देनी है। सही है। जैसे मार्केट में प्रीवियस में देखो ना, जैसे मार्केट ने प्रीवियस में पैटर्न फॉलो किया है, तो यहाँ पर भी थर्ड टाइम भी हो सकता है मार्केट पैटर्न को फॉलो करे, ट्रेंड लाइन को दोबारा से रिस्पेक्ट दे, क्योंकि नीचे सपोर्ट है। सही है। नीचे डिमांड जोन है और यहाँ से जो है ट्रेंड लाइन से मार्केट में बायर्स का प्रेशर आएगा, जहाँ तक कि लग रहा है। और देखते हैं मार्केट में आता है या नहीं आता बायर्स का प्रेशर। और देखो मार्केट में हमेशा जो है खुद से एनालाइज करो, इंडिकेटर्स के चक्कर में नहीं पड़ो, तुम्हें लॉस हो जाएगा। इंडिकेटर्स तुम्हें सिर्फ एक इंडिकेट करते हैं, जैसे मार्केट जो है ना अप डायरेक्शन जा रही है तो वो इंडिकेट कर देंगे हाँ भाई अप की ट्रेड ले लो, और फिर वो एक रेड बना देगी, उसमें लॉस हो जाएगा तुम्हारा। मार्केट जब डाउन जा रही होगी वो इंडिकेट कर देंगे डाउन की ट्रेड ले लो। तो इंडिकेटर के चक्कर में नहीं पड़ो, इंडिकेटर सिर्फ जस्ट फॉर कन्फर्मेशन यूज़ किया करो। मेरी मानो इंडिकेटर तुम्हें प्रॉफिट कभी भी नहीं कराएगा, तुम्हारा लॉस ही होगा। मैं बता रहा हूँ, मैंने बहुत दफ़ा ट्राई किया, इंडिकेटर कभी वर्क नहीं करा। सिर्फ मैंने एक कंफर्मेशन के लिए यूज़ किया। अब मैं नहीं यूज़ करता, वो भी कंफर्मेशन के लिए भी यूज़ नहीं करता, क्योंकि फिर बहुत सारे लोग देखते हैं ये इंडिकेटर यूज़ कर रहा है, वो समझते हैं मैं इंडिकेटर पे ट्रेड ले रहा हूँ। ऐसा नहीं है भाई, मैं हमेशा सिर्फ और सिर्फ अपनी ड्राइंग्स करता हूँ और उसी पर ही ट्रेड लेता हूँ और उसी पर ही अच्छा प्रॉफिट निकाल लेता हूँ। अब यहाँ पर किसी दूसरे चार्ट पे जाते हैं और न्यूजीलैंड का। यहाँ पर जो है ना और न्यूजीलैंड के चार्ट में मार्केट अभी जहाँ चल रही है वहाँ से जो है माइट भी पॉसिबल रिजेक्शन मिल जाए। एक रेक्टेंगल मुझे ड्रॉ करना पड़ेगा, एक रेक्टेंगल मैं ले लेता हूँ। सही है। ये एक देखो, ये नीचे वाला जो जोन है ना, देखो एक यहाँ रेजिस्टेंस बना हुआ है, यहाँ पर भी बार बार रिजेक्शन मिली है। इस जोन से फिर बाद में जाके ब्रेक किया है। अगर मैं इसको ड्रैग करूँ पीछे तक, हाँ ये एक डिमांडिंग जोन है। और अगर इसने ये जो कैंडल बन रही है ना, अगर इसने ब्रेक कर दी, इस जोन को ब्रेक कर दिया, तो फिर मार्केट जो है लो क्रिएट करेगी। अगर इसने नहीं किया ब्रेक तो फिर यहाँ से जो है मार्केट क्या करेगी, सीधा हाई क्रिएट करेगी। यहाँ पर जो है ब्रेक नहीं किया था और विक्स से हमें पता चल गया था कि ये जो जोन है डिमांडिंग जोन है, यहाँ पर जो है बायर्स का प्रेशर आ रहा है। तो यहाँ पर जो है मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया अब डायरेक्शन की।
सही है, देख लेते हैं इस कैंडल का रिजल्ट। हमेशा जो है एक लिमिटेड टारगेट लेकर चला करो, लिमिटेड प्रॉफिट निकालो मार्केट से और मार्केट से निकल लो। तुम जितना ज़्यादा लालच करोगे ना कि भाई मुझे इतना प्रॉफिट करना है, मुझे इतना प्रॉफिट, लीडर बोर्ड में लोगों को देखोगे कि भाई इन्होंने इतना प्रॉफिट किया हुआ है इतना, तो तुम्हारा उस चक्कर में क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। यहाँ पर जो है इनको तुम देखोगे ना, तुम चाहोगे कि मैं इतना प्रॉफिट करूँ। देखो इतना प्रॉफिट करना पॉसिबल है, लेकिन जो है तुम्हारा मोस्ट ऑफ द टाइम क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा बैलेंस। तो मेरी मानो कभी भी इनके चक्कर में नहीं पड़ा करो, लीडर बोर्ड को नहीं देखा करो, अपनी एक लिमिटेड प्रॉफिट निकालो और बस मार्केट से निकल लो। भाई तुम्हें क्या करना है लीडर बोर्ड में आके, ये सोचो, बस तुम्हें प्रॉफिट चाहिए ना मार्केट में, तो लिमिटेड प्रॉफिट निकालो और मार्केट से निकल लो। और यहाँ पर जो है हमने ट्रेड लगाई थी अप डायरेक्शन की और हमारी जो है लॉस हो गई है। देखो लॉस और जो है प्रॉफिट, ये दोनों पार्ट ऑफ ट्रेडिंग है। सही है, इस पे इतना कोई वो नहीं है करना, घबराना नहीं कि लॉस हो गया तो अब तो मैं क्या करूँ, कुछ भी नहीं होगा मेरा, ऐसा नहीं है करना। सही है, लॉस भी होता है, मैं ये बता दूँ, लॉस भी होता है। अब यहाँ पर जो है मैं एक ट्रेड ले सकता हूँ डाउन डायरेक्शन की, लेकिन जो मेरी स्ट्रेटजी तुम यूज़ करोगे ना उसमें जो है रेशो लॉस का कम है। हमेशा जो है लॉस का रेशो कम है, प्रॉफिट का रेशो ज़्यादा है। अब यहाँ पर ये एक जोन है, यहाँ से जो है बार बार यहाँ पर देख सकते हो बार बार विक्स से रिजेक्शन मिली है, तो यहाँ से जो है सेलर्स का प्रेशर आ सकता है। और यहाँ पर जो है मैं थोड़ी सी ज़्यादा ट्रेड लूँगा क्योंकि मेरा जो है ना प्रीवियस में लॉस हुआ है, तो मैं यहाँ पर $300 की ट्रेड लूँगा और ये मेरी लास्ट ट्रेड है। सही है, इसके बाद मैं नहीं लूँगा ट्रेड। लिमिटेड प्रॉफिट निकालना था मुझे और वो मैंने निकाल लिया मार्केट से। तो ये कैंडल जैसी क्लोज़ होती है ना, तो यहाँ पर मैं एक ट्रेड लेने वाला हूँ डाउन डायरेक्शन की, तो ये क्लोज़ होने वाली है। ये रेड में ना क्लोज़ होना तो ज़्यादा सेफ्टी हो जाएगी। यहाँ पर जो मैं एक ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ डाउन डायरेक्शन की, मैंने यहाँ पर डाउन डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस कर दी है। देखो यहाँ पर दो कन्फर्मेशन मिल गई हैं। एक तो कन्फर्मेशन ऊपर जो है क्या है, रेजिस्टेंस है। सही है, प्रीवियस वाली कैंडल देखो, प्रीवियस वाली कैंडल ने क्या बना दिया, इन्वर्टेड हैमर बना दिया, इन्वर्टेड हैमर बना दिया। ये जो कैंडल है ये पक्का क्या बनेगी, रेड बनेगी। सही है, हमेशा जो है कैंडल स्टिक पैटर्न तुमने तभी देखना है जब मार्केट एक जोन पर कैंडल स्टिक पैटर्न बनाए, एक लेवल पर कैंडल स्टिक पैटर्न बनाए। कहीं पर भी तुम देख रहे हो कैंडल स्टिक पैटर्न, नहीं करो उसको फॉलो। हमेशा जो है अपनी 3-4 कन्फर्मेशन रखा करो। सही है, एक कन्फर्मेशन पे कभी भी ट्रेड नहीं लिया करो। एक कन्फर्मेशन पे तुम ट्रेड लोगे, मैं बता रहा हूँ तुम्हें लॉस हो जाएगा। नहीं क्या करो ये हरकतें, हमेशा मल्टीपल कन्फर्मेशन रखा करो। और मैं अपने डिस्कॉर्ड पे जो है चार्ट्स ड्रॉ करके देता हूँ और वो जोन से मैं कोशिश करता हूँ कि ऐसे जोन्स ड्रॉ करूँ जहाँ से पक्का रिजेक्शन मिले। जैसे यहाँ पर जो है मैं ट्रेड लगा देता हूँ, सही है, तो अपना रिकवर भी कर लेता हूँ दूसरी ट्रेड से, लेकिन जो है मैं अपनी ऑडियंस के लिए हमेशा यही कोशिश करता हूँ कि उनको जो है प्योर सिग्नल दूँ जिस वजह से क्या हो जाए, उनका प्रॉफिट हो जाए। तो बस यहाँ पर जो हमने आज के दिन अच्छा प्रॉफिट बुक कर लिया है। तो मिलता हूँ तुम लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। गुड बाय।